लो भाई हमारे पास आ गया फोल्ड 3। इसमें वही खानदानी बीमारी है फ्लेक्स की। इसमें अंदर की डिस्प्ले कभी आ रही है कभी गायब हो रही है। बाहर की डिस्प्ले में ये दिक्कत आ रही है, लाइनिंग लाइनिंग आ रही है। इसमें वाईफाई भी काम नहीं कर रहा। आपको एक बार बाहर से पत्ते लगा के दिखाऊंगा। इसके अंदर की डिस्प्ले आ जाएगी, पूरा फोन ओके हो जाएगा। फ्लैश की दिक्कत होती जा रहा है इसमें। अभी फोल्ड 3, फोल्ड 4, फोल्ड 2 में फ्लैश की दिक्कत ज्यादा आ रही है, खासकर फोल्ड 4 में। किसी भाई को कोई सा भी फोन रिपेयर कराना हो, आईफोन, सैमसंग, वीवो, ओप्पो, वन प्लस, किसी की फोन के ओरिजिनल पार्ट्स चाहिए, कुछ भी चाहिए तो हमसे कॉन्टैक्ट करे। सस्ते सस्ते रेट में आपको पार्ट्स मिल जाएंगे 100% ओरिजिनल। भाई किसी भाई कोई भी रिपेयरिंग करानी हो तो कॉन्टैक्ट करे। धन्यवाद।